શિક્ષણ અને તાલીમ ભવન વડોદરા જિલ્લા શિક્ષણાધિકારી કચેરી વડોદરા દારૂલ ઉલુમ વડોદરા ટ્રસ્ટ દ્વારા સંચાલિત રાઈટ વે સ્કૂલ તાંદલજા વડોદરાના સૌજન્ય ડોક્ટર સીવી રામન શાળા વિકાસ સંકુલ

થર્ટીટ સ્કૂલ જે બ્રાઇટ વે સ્કૂલની અંદર ઓર્ગેનાઇઝ થઈ હતી એમાં થર્ટી એઇટ સ્કૂલ બરોડાની ભાગ લઈ રહી છે અને બાળકોનું ટેલેન્ટ જોયા પછી એ ખબર પડે છે કે વિજ્ઞાન એ લોકોના જીવનમાં જે અસર કરે છે એની અંદર ડે બાય ડે જે સંશોધનો થતા રહે છે એ નાના લેવલ પરથી થાય છે જે બાળકોના પ્રયોગોને જો જોતા એવું ખબર પડે છે કે આવનારી પેઢી જે છે વિજ્ઞાન પ્રત્યે ખરેખર સમર્પિત છે અને શાળાના વિદ્યાર્થીઓની સાથે સાથે શિક્ષકોનું જે કમિટમેન્ટ છે એ વિજ્ઞાનમાં ખૂબ જ સારું જઈ રહ્યું છે આ બાબત સૂચવી રહી છે કે આવનારું ભવિષ્ય ભારતનું ખૂબ જ ઉજ્જવળ છે અને વિજ્ઞાનના ક્ષેત્રમાં આપણે પ્રગતિશીલ છીએ પ્રજ્ઞેશ મેસરિયા बसमान रहीम आज बड़ौदा शहर में तांदलजा इलाके में रायटू स्कूल के लिए बहुत ही ज़्यादा खुशी का मौका है कि आज हमारे यहाँ साइंस फेयर जो सेवन डिपार्टमेंट में एस एस जो तकसीम है उसमें से फिफ्थ डिपार्टमेंट जो है उसकी स्कूल्स ने हमारे यहाँ पार्टिसिपेट किया और सेवेंटी से ज़ायद स्टॉल साइंस फेयर में बच्चों ने अपनी मेहनत करके लगाए थे और बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ एक्सप्रेशन किया और हमें ये यकीन दिलाया कि अभी ए पी जे अब्दुल कलाम आजा अबुल कलाम के जाने के बाद देश बांझ नहीं हुआ है बल्कि अभी देश का हर हर बच्चा ए पी जे अबुल कलाम या उससे भी ज़्यादा आगे निकलने की कोशिश करेगा ए पी जे अब्दुल कलाम ए पी जे आज़ाद आज़ाद से भी ज़्यादा आगे निकलने की कोशिश करेगा और साथ में जितने भी मेहमान आए उन्होंने अपनी तरफ से सेटिस्फिकेशन का इजहार किया फिर भी अगर हमारी तरफ़ से उनकी खिदमत में कोई कोताही हुई है तो हम स्कूल की तरफ से माफ़ी चाहते हैं दूसरे नंबर पर आज हमारे लिए खुशी का अवसर ये भी है कि मिशन ओलंपिक 2034 उसका भी आज हमारी स्कूल के साथ एमओयू हुआ और इन हम कोशिश भी करेंगे और दुआ भी करेंगे कि मिशन ओलंपिक 2034 में जो भारत में ही खेला जाने वाला है तो उसमें हमारे भारत के कमस कम से कम 100 से ज्याद मेडल हमारे यहाँ के लोग एवॉर्ड के साथ लेकर आए उसकी पूरी कोशिश करेंगे उसके लिए हम आसिफ भाई ठाकुर और प्रग्नेश भाई का शुक्रिया भी अदा करते हैं कि उन्होंने हमारी स्कूल का सिलेक्शन किया और हमारे साथ एमओयू किया इनशाला बहुत जल्दी उसका अनाउंसमेंट हो जाएगा रजिस्ट्रेशन भी शुरू होगा और बच्चों को ट्रेनिंग देना शुरू करेंगे ताकि 2034 में हमारा मुल्क और ख़ास करके हमारा शहर अपना पार्टिसिपेट करके मुल्क का नाम रोशन करेगा इन मुफ्ती आरिफ हकीम फ़लाही दारुल मरोड़ा तानलजा राइटवे स्कूल की तरफ से